आपको रंग किसने लगा दिया? मोदी ने किया है ये सब। मोदी की गलती है। होली फेस्टिवल पे आपका क्या कहना है? मोदी का ये प्रोपेगेंडा है कि लोग होली खेलने में मगन हो जाए और ये वेस्ट बंगाल में इलेक्शन जीत जाए। ध्यान भटकाने का ये प्रोपेगेंडा है। आपने आज भांग भी पिया है क्या? मोदी ने ही पिलाया है, मोदी ने ही ये सारी चीजें किया है। वैसे होली फेस्टिवल आपको कैसा लगता है? होली फेस्टिवल बहुत ही अच्छा है, लेकिन उस दिन लोग पटाखे जला के पोल्यूशन ज्यादा करते हैं। अरे पॉडकास्ट सो गया। मोदी की गलती है। मोदी मोदी मोदी।